हाय एवरीवन, फिर से एक नया वीडियो पर आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, एक ग्लैमर बाइक है। ग्लैमर बाइक का क्या होते हैं दोस्तों, जब भी ब्रेक दबाते हैं दोस्तों, ब्रेक दबाने का वक्त इसमें आवाज़ होते हैं, चीची करके बहुत ही ज़्यादा आवाज़ होते हैं। तो आवाज़ को कैसे ख़त्म करते हैं हम स्टेप बाय स्टेप करके आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, इसीलिए वीडियो की एंड तक आप बनी रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। स्किप कर दोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। सबसे पहले चक्का को हमने खोल देंगे। चक्का को खोलने के लिए मेन एक्सेल बोर्ड को खोलना है। बोर्ड को खोलने के बाद एक्सेल को एक साइड से खींच के बाहर थोड़ा कर लेते हैं। उसके बाद चक्का को हम निकाल देंगे बाहर। चक्का को निकालने के लिए दोस्तों चक्का को थोड़ा बाइक को थोड़ा हिलाना पड़ता है। हिलाने के बाद ये ब्रेक ड्रम का जो प्लेट है उसको हम निकाल लेते हैं। तो दोस्तों उसका बाद हम चक्का को निकाल देंगे बाहर। चक्का को निकालने के बाद इसका अंदर कार्बन आ जाता है। कार्बन को क्लीन कर लेंगे। कैसे क्लीन करते हैं हम स्टेप बाय स्टेप करके आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, इसीलिए वीडियो की एंड तक बनी रही है, वीडियो को स्किप मत कीजिए। स्किप कर दोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों, ब्रेक का जो प्लेट है, प्लेट से ब्रेक शू को हमने खोल दिया। उसका बाद ये ब्रेक प्लेट का साथ जो कैम लगा हुआ है इसको हम अच्छी तरह मिट्टी का ऑयल देके क्लीन करेंगे। मिट्टी का ऑयल पहले थोड़ा लेते हैं दोस्तों। उसका बाद हम ब्रश करने वाला ब्रश से अच्छी तरह रगड़ के इसको हम पूरा क्लीन कर देंगे। दोस्तों, इसका अंदर क्या होते हैं, ब्रेक शू घिस के जो कार्बन होते हैं, डस्ट इसका अंदर आते हैं, इसका अंदर रह जाते हैं। इसका वजह से जो ब्रेक का जो शू है, ब्रेक शू का अंदर दोस्तों डस्ट बन के कार्बन आ जाते हैं। तो कार्बन की वजह से जब भी आप ब्रेक को दबाओगे तो ची करके आवाज़ करते हैं। ऐसे प्रॉब्लम आपकी बाइक में है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल ही फ़ायदेमंद है। आप एक ही वीडियो पर फुल नॉलेज आपको मिल जाएगा। आप घर में बैठ के भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इतना मेहनत के काम नहीं है दोस्तों, ये चुटकियों में आप कर सकते हो। बाइक का अगर ची आवाज़ हो तो उसको चुटकियों में आप ख़त्म कर सकते हो बिल्कुल जड़ से। तो दोस्तों, मिट्टी का ऑयल देके ब्रेक का जो प्लेट है, प्लेट को हम अच्छी तरह क्लीन कर लिया। सूखा कपड़े से इसको पूरा सफाई कर लेना चाहिए। हमने पूरा क्लीन कर लिया, आप देख लीजिए। उसका बाद सूखा वाला और दूसरा कपड़े से इसको पूरा क्लीन करेंगे। इसका अंदर थोड़ा भी मिट्टी वगैरह रेता वगैरह नहीं रहना चाहिए। अच्छी तरह ये ब्रेक कैम को आपको क्लीन कर लेना चाहिए। उसका बाद हम जो ब्रेक शू है, ब्रेक शू को भी हम रेती वाला पेपर से अच्छी तरह घिस के पूरा क्लीन करेंगे। तो दोस्तों, ये ब्रेक शू है, देख लीजिए ये कितना कार्बन आके पूरा जो तेल जैसा है वैसे ही हो गया। तो इसी की वजह से ब्रेक नहीं लग रहा था। ब्रेक लगते थे लेकिन थोड़ा बहुत लगते थे, लेकिन इसमें बहुत ही आवाज़ होते थे, ची करके आवाज़ होते थे। ये ची आवाज़ को हम जड़ से ख़त्म कर देंगे। तो इसीलिए हमने कैम तो पहले ही क्लीन कर दिया। उसका बाद जो ब्रेक शू है, ब्रेक शू का ऊपर जो कार्बन आ गया उसको हम अच्छी तरह रेती वाला पेपर से घिस के पूरा क्लीन कर दिया। अब हम एक कैम में थोड़ा ग्रीज लगाएंगे। ब्रेक प्लेट का साथ जो कैम होते हैं, कैम में थोड़ा ग्रीज लगा देना है। ज़्यादा मत लगाइए, ज़्यादा ग्रीज लगाओगे तो ब्रेक शू का अंदर थोड़ा बहुत ग्रीज आ जाए तो दोस्तों बिल्कुल ही ब्रेक काम नहीं करेगा। इसीलिए आपको ग्रीज को ध्यान से लगाना है, ज़्यादा कभी भी मत दीजिए। ब्रेक शू का अंदर कभी भी थोड़ा बहुत जो बाइक का इंजन ऑयल है, ग्रीज है, कुछ भी लग जाए तो ब्रेक बिल्कुल ही काम नहीं करेगा। तो दोस्तों, ये ब्रेक शू तो हमने अच्छी तरह घिस दिया। उसका बाद हम ये ब्रेक शू फिट कर लेते हैं। जैसा ब्रेक शू पहले था दोस्तों, आपको थोड़ा बहुत निशान लगाने लेना चाहिए, क्योंकि जैसा था बिल्कुल वैसे ही लगाना है। इधर उधर घूम जाए तो ब्रेक थोड़ा 2-4 दिन नहीं काम करेगा। इसीलिए आपको थोड़ा निशान लगा लेना चाहिए। जिस साइड बाहर की तरफ था उस साइड ही बाहर में आपको लगाना है। ग्रीज तो अच्छी तरह हम कैम में मिला लेते हैं। ज़्यादा ग्रीज है तो हम कपड़े से पूरा सफाई कर लेंगे। तो दोस्तों, ये ब्रेक शू घिसना तो फाइनली कंप्लीट हो गया, पूरा क्लीन हमने कर लिया। थोड़ा बहुत हाथों का निशान लग गया, उसको भी हम थोड़ा एंड में क्लीन कर लेते हैं। पूरा हमने कार्बन को हटा दिया। अब हम दोस्तों जो ब्रेक ड्रम है चक्का का साथ लगा हुआ है उसको भी हम जो रेती वाला पेपर है उसी से क्लीन करेंगे। तो दोस्तों, हमारी ये वीडियो आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, आप कहाँ से हमारी ये वीडियो देख रहे हो कमेंट में ज़रूर बताइए।
हमें भी पता चले कहाँ कहाँ तक हमारी वीडियो चल रहा है। और आपकी पास क्या है, साइकिल है, मोटरसाइकिल है, इलेक्ट्रिक साइकिल है, ई रिक्शा है, एनी प्रॉब्लम हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर बता देंगे। तो दोस्तों मैंने थोड़ा बहुत जो चक्का की जो ब्रेक ड्रम है, ब्रेक ड्रम को भी हम थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। ये जो रेती वाला पेपर है, रेती वाला पेपर से अच्छी तरह इसको रगड़ लेना चाहिए। इसमें भी कार्बन आ जाते हैं, जो तेल तेल जैसा हो जाते हैं, इसी की वजह से ब्रेक बिल्कुल ही काम नहीं करते। थोड़ा बहुत काम करते हैं लेकिन आवाज़ बहुत करते हैं। तो ये ब्रेक ड्रम को भी हमने क्लीन कर लिया। ब्रेक शू तो पहले ही क्लीन कर दिया, उसका बाद चक्का को हम फिट कर लेते हैं। चक्का को फिट करने के लिए बाइक को थोड़ा फिर हिलाना पड़ेगा, उसका बाद ही चक्का फिट आएगा। तो दोस्तों ये हीरो कंपनी का ग्लैमर बाइक है। कोई सा भी बाइक हो, ड्रम ब्रेक का एक ही प्रोसेस है, आपकी ब्रेक का चीची आवाज़ होते हैं। तो दोस्तों आप खुद ही घर में बैठ के आपकी चीची आवाज़ बाइक का ख़त्म कर सकते हो। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हम एक ग्लैमर बाइक है हीरो कंपनी का, इसका चीची आवाज़ पूरा हम ख़त्म कर दिया, आपको चला के हम दिखा देंगे एंड में। पहले हम चक्का को फिट कर लेते हैं। चक्का को फिट करने का बाद ब्रेक ड्रम तो हमने अच्छी तरह बैठा दिया, ब्रेक शू भी बैठा दिया। उसका बाद ये जो मेन एक्सेल बोल्ट है, एक्सेल बोल्ट को लगाएंगे, उससे पहले एक्सेल को हम अंदर डाल देते हैं। ये एक्सेल को फिट करने का बाद इसमें 19 नंबर के एक बोल्ट आते हैं, मेन एक्सेल बोल्ट। उसका साइड में आते हैं दोस्तों ब्रेक प्लेट का जो जाम बोल्ट होते हैं, वो 12 नंबर की आते हैं, उसको भी हम लगा देंगे। लगाने का बाद फाइनल हम एक्सेल बोल्ट को टाइट कर देंगे। तो एक्सेल बोल्ट टाइट करने से पहले दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, चक्का को थोड़ा घुमा लेना है। घुमाने का बाद ब्रेक को दबाने का बाद ही चक्का को पूरा टाइट कर दीजिए। इसमें क्या होते हैं, आपकी जो चक्का है, बाइक का चक्का बिल्कुल ही फ्री घूमते रहेगा। तो दोस्तों ये हीरो कंपनी का ग्लैमर बाइक है। ग्लैमर बाइक का ब्रेक दबाने से चीची आवाज़ होते थे, तो आवाज़ को हम पूरा ख़त्म कर दिया। तो कैसे आवाज़ को ख़त्म करना चाहिए, कौन सा पार्ट खोलना चाहिए, तो हम स्टेप बाय स्टेप करके आपको दिखाया। तो दोस्तों ये एक्सेल बोल्ट को हम फाइनल टाइट कर देते हैं 19 नंबर की स्पैनर की मदद से। तो चक्का घुमाने का बाद थोड़ा ब्रेक दबा के हम जो एक्सेल बोल्ट है उसको हम टाइट कर दिया। तो दोस्तों चक्का देख लीजिए कितना फ्री घूमता रहेगा, बहुत ही अच्छा फिटिंग हुआ। अच्छा फिटिंग नहीं होते तो दोस्तों चक्का इतना स्मूथली नहीं घूमेगा। तो आपकी चक्का जाम हो तो दोबारा उसको खोलने का बाद ब्रेक को दबाने का बाद ही टाइट कर लेना चाहिए, तब भी आपकी चक्का बिल्कुल ही स्मूथली घूमते रहेगा। तो दोस्तों हमारे ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलता है अगले वीडियो लेकर। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।